महिला ने भयभीत होकर देखा कि एक पारदर्शी दीवार ने पूरे शहर को कुछ ही मिनटों में पूरी तरह से ढक लिया। तभी एक गाड़ी वहां से गुजरी। महिला ने तुरंत अपना हाथ हिलाकर उसे रुकने के लिए कहा। उसे उम्मीद नहीं थी कि ड्राइवर एक मूर्ख युवक था, लेकिन जैसे ही उसने छिपी हुई दीवार को पार किया, कार तुरंत ही अनेक टुकड़ों में ब्लास्ट हो गई। इस समय 2 विमान बचाव के लिए आए, लेकिन जैसे ही विमान छिपी हुई दीवार को छूता है तो वो अदृश्य टुकड़ों में बदल गया। यह नजारा देखकर सभी डरने लगे। दूसरा विमान ये देखकर मुड़ना चाहा, परंतु अब बहुत देर हो गई। ये पता चला है कि किसी ने एक भविष्यवाणी की थी। अभी कुछ दिन पहले बड़ी संख्या में पक्षी बिना किसी स्पष्ट कारण के मरने लगे। यहाँ तक कि नीलों से भी टिनो खून बह रहा था। आदमी को लगा कि यह उनके बेटे की शरारत है, लेकिन दादी ने इस घटना का पता लगाया और शुद्ध सोने से बनी एक हीरे की अंगूठी निकाली।